अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गाइज़ हम उम्मीद करते हैं कि आप खैर आफियत से होंगे। गाइज़ इस वक्त हम एक इम्पॉर्टेंट अपडेट लेकर आ रहे हैं जो जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट एग्ज़ाम के हवाले से। बहुत सारे एस्पिरेंट्स, बहुत सारे व्यूवर्स हमें कभी कमेंट बॉक्स में, कभी टेलीग्राम्स पे हमें मैसेज करते रहे आज तक कि जूनियर असिस्टेंट का जो स्किल टेस्ट है, टाइप टेस्ट है, वो कब होगा। आज JKSSB की तरफ से एक इम्पॉर्टेंट अपडेट, एक इम्पॉर्टेंट नोटिफिकेशन आ चुकी है जूनियर असिस्टेंट के टाइपिंग टेस्ट के रिलेटेड, उसके एडमिट कार्ड के रिलेटिंग, इसके एग्ज़ाम डेट के रिगार्डिंग। मैं अपडेट में पहले आपको ये बताऊंगा जो जूनियर असिस्टेंट एग्जामिनेशन है, उसका जो एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहा है वो 15 अप्रैल 2024 यानी इसी मंथ 15 अप्रैल 2024 से स्टार्ट होने वाला है। इस ज़िमन में जो भी एस्पिरेंट्स जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट के लिए अपेयर होना चाह रहे हैं, जो हमें वक्तन फ़वक्तन हमें मैसेज करते रहे, हमारी वीडियो लेक्चर्स में कमेंट्स में हमें सवालात करते रहे कि जूनियर असिस्टेंट का टाइपिंग टेस्ट कब होगा। आज उनके तमाम सवालों का जवाब JKSSB की तरफ से इस नोटिफिकेशन में मिल चुका है कि उन तमाम जो जूनियर असिस्टेंट एस्पिरेंट्स हैं टाइपिंग टेस्ट में अपेयर होने वाले हैं कि उनका एग्ज़ाम यानी उनकी जो टाइपिंग टेस्ट है वो स्टार्ट होने वाला है 15 अप्रैल 2024 से, यानी उसका जो फेस 1 है। क्योंकि JKSSB ने एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट इस नोटिफिकेशन में ये मेंशन किया है कि जिन एस्पिरेंट्स का एग्ज़ाम 30 अप्रैल 2024 तक होगा टाइप टेस्ट, पहले फेस फर्स्ट में पहला मरला जो फेस फर्स्ट है उन्हीं के लिए है, और उन्हीं यानी 30 अप्रैल 2024 तक जिन एस्पिरेंट्स का एग्ज़ाम होगा उनके लिए एडमिट कार्ड की नोटिफिकेशन इसी में मेंशन की हुई है एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं। Issuance of the admit card for the candidates for type test for the post of जूनियर असिस्टेंट शेड्यूल टू बी हेल्ड फ्रॉम 15 अप्रैल 2024 फेस फर्स्ट, यानी मैंने पहले आपको अपडेट में पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट यही कहा कि इसका एग्ज़ाम जो है वो 15 अप्रैल से शुरू होने वाला, फेस फर्स्ट है, पोस्ट क्या है जूनियर असिस्टेंट, और एग्ज़ाम कौन सा, ये टाइप टेस्ट है यानी स्किल टेस्ट जो इसका होता है। इसके साथ साथ जम्मू एंड कश्मीर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड इज कंडक्टिंग द टाइप टेस्ट फॉर द जूनियर असिस्टेंट हुज डिटेल्स आर मेंशन्ड बिलो। यहाँ आप देख रहे हैं कि बहुत सारी ये पोस्ट्स, वो नोटिफिकेशंस में जो भी ये पोस्ट्स आए थे, उन तमाम पोस्ट्स की जो इन्फॉर्मेशन यहाँ दी हुई है कि इतने ये नोटिफिकेशन नंबर है, ये इतने आइटम नंबर हैं, डिपार्टमेंट जो बहुत सारे यहाँ ये हैं, तमाम डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ दिए हुए हैं। इसमें बहुत सारे नोटिफिकेशंस में से बहुत सारे आइटम्स हैं, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं, बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं। शायद इन सब नोटिफिकेशन के एक एक या उनके आइटम्स और डिस्ट्रिक्ट्स का एक एक नाम लेना यहाँ मुनासिब नहीं होगा, क्योंकि वीडियो लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा फिर। क्योंकि ये जो सीरियल नंबर हम देख रहे हैं, जो आइटम नंबर और नोटिफिकेशन नंबर और डिस्ट्रिक्ट्स के साथ साथ वो अगर हम यहाँ दिखाएंगे वो 80 हैं। अगर हम इन तमाम डिस्ट्रिक्ट्स की, तमाम डिपार्टमेंट्स की, तमाम नोटिफिकेशन नंबर्स और आइटम्स की बात करेंगे तो ये वीडियो लेक्चर बहुत लंबा होगा। इसलिए हम इसको शॉर्ट में यही बताएंगे कि यहाँ जो बहुत हम डिपार्टमेंट्स की बात करेंगे। आप देख रहे हैं कि जो डिपार्टमेंट है वो एनिमल शीप हस्बेंड्री और फिशरीज डिपार्टमेंट है, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, जो यहाँ एग्रीकल्चर एंड प्रोडक्शन फार्म्स का डिपार्टमेंट है, और जो यहाँ है वेलफेयर, फार्मर्स वेलफेयर यानी एग्रीकल्चर प्रोडक्शन एंड वेलफेयर डिपार्टमेंट है। इसके साथ साथ यहाँ हम आपको दिखा रहे हैं कि रूरल डेवलपमेंट का डिपार्टमेंट है, जो यहाँ होम डिपार्टमेंट है, फॉरेस्ट इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट है, फॉरेस्ट इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट है। यहाँ बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं, टूरिज्म डिपार्टमेंट है, सिविल एविएशन है, डिपार्टमेंट ऑफ लॉ जस्टिस एंड पार्लियामेंट्री अफेयर्स हैं, एनिमल शीप हस्बेंड्री फिशरीज हैं, गैड है, जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन एंड फार्मर्स वेलफेयर का डिपार्टमेंट है। फिर से यहाँ इकोलॉजी, फॉरेस्ट इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट का डिपार्टमेंट है, जो इस वक्त हम यहाँ आपको दिखा रहे हैं। इस वक्त हम यहाँ जो कुछ पॉइंट्स हैं हम उस पर बात करेंगे। जो यहाँ पहले हैं कि एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग जो ये है हम इस पर बात करेंगे। एडमिट कार्ड फॉर द कैंडिडेट्स हुज टाइपिंग टेस्ट इज शेड्यूल्ड टू बी ऑन 15 अप्रैल 2024 ऑनवर्ड शैल बी होस्ट ऑन द JKSSB ऑफिशियल वेबसाइट। यानी कि जो जिन बच्चों का एग्ज़ाम यानी जिन एस्पिरेंट्स का एग्ज़ाम 15 अप्रैल 2024 से शुरू होने वाला है, उन तमाम एस्पिरेंट्स का जो ये एडमिट कार्ड है वो JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट पे है अवेलेबल होगा। वो कब से अवेलेबल होगा? वो होगा 9 अप्रैल 2024 से, यानी 4 बजे
4 PM 4 बजे से 9 अप्रैल 2024 से उन तमाम एस्पिरेंट्स का एडमिट कार्ड JKSB की ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल होगा, और इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो हम यहाँ आपको हाईलाइट करके दिखाते हैं। द एडमिट कार्ड इशूड इज़ इंफॉर्मेशन issued to inform the candidate about the name and address of examination center, examination date and time for the candidate। यानी जो एडमिट कार्ड है उस पर क्या क्या होगा, इसमें नेम ऑफ द कैंडिडेट होगा, एड्रेस ऑफ द एग्जामिनेशन सेंटर यानी जो एग्जामिनेशन वेन्यू होगा उसका नाम होगा, एग्जामिनेशन कब होगा, डेट क्या होगा वो इस पर मैंशन होगा, और उसके साथ साथ जो टाइम है, टाइम फॉर द कैंडिडेट यानी किस टाइम पे उसकी टाइम टेस्ट का एग्ज़ाम होगा वो भी इसी एडमिट कार्ड पे मेंशन होगा। Admit cards are issued only for those candidates who type test has been scheduled till 30th अप्रैल 2024। हमने आपको अभी ऊपर बताया कि पहले स्टार्टिंग में है कि 30 अप्रैल 2024 तक उसका फेस फर्स्ट है, पहले उनका ही एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। इस पॉइंट में ये हाईलाइट किया गया है कि पहले फेस में जो 30 अप्रैल 2024 तक जो फेस फर्स्ट टाइप टेस्ट का है, यानी फेस फर्स्ट तक जितने कैंडिडेट्स हैं पहले फेस फर्स्ट में सिर्फ उन ही कैंडिडेट्स, उन्हीं एस्पिरेंट्स का एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा, और जो फेस सेकंड में होंगे जिनका एग्ज़ाम बाकी 30 अप्रैल से के बाद होगा उनका एडमिट कार्ड के लिए अलग नोटिफिकेशन बाद में आएगी। यहाँ है कि कैंडिडेट्स कैन डाउनलोड देयर एडमिट कार्ड्स फ्रॉम द ऑफिशियल वेबसाइट, कैंडिडेट्स कैन डाउनलोड देयर एडमिट कार्ड्स फ्रॉम द वेबसाइट, यानी जो SSB की वेबसाइट है उससे आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। यूजिंग देयर ईमेल, यानी आपको ईमेल अपना इस्तेमाल करना है, उसके साथ साथ DOB, यानी ईमेल के साथ साथ DOB जो है, DOB आपकी पासवर्ड होगी जो आप क्रेडेंशियल्स होंगे एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के वक्त, उस वक्त आप इन दो चीज़ों को इस्तेमाल करके अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। दे मस्ट रीड द इंस्ट्रक्शन कंटेंट देयर, जो एडमिट कार्ड के साथ के नेक्स्ट पेज पे जो इंस्ट्रक्शन दिए हुए होते हैं उनको भी लाजमी पढ़ना है। द कैंडिडेट्स कैन डाउनलोड देयर एडमिट कार्ड्स 1 वीक बिफोर द एक्चुअल डेट ऑफ एग्जाम और टाइप टेस्ट, यानी जो टाइप टेस्ट का डेट है, एग्जाम का डेट है, आप उससे एक हफ्ता पहले अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। द कैंडिडेट्स मस्ट नोट दैट देयर एडमिट कार्ड्स विल बी चेकड एट द रजिस्ट्रेशन काउंटर एट द वेन्यू, यानी जो एग्जामिनेशन वेन्यू होगा उसके जो रजिस्ट्रेशन काउंटर है और वहाँ आपके एडमिट कार्ड को चेक किया जाएगा। एडमिट कार्ड्स विल नॉट बी कैंडिडेट विल नॉट बी परमिटेड टू एंटर द टाइप टेस्ट विदाउट द एडमिट कार्ड, यानी एडमिट कार्ड के बगैर आप एग्जामिनेशन हॉल में, यानी यहाँ आपका टाइप टेस्ट होगा, वेन्यू होगा, वहाँ आपको एडमिट कार्ड के बगैर इजाज़त नहीं मिलेगा, आप एडमिट कार्ड के बगैर एंटर नहीं हो पाओगे। इसके साथ साथ यहाँ कि इन केस ऑफ इन डिफिकल्टी डाउनलोडिंग इशूज़ relating to admit card, candidates may contact help desk JKSB जम्मू एंड दिस नंबर ऑफ श्रीनगर। यानी अगर किसी कैंडिडेट को एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में कुछ दिक्कत आ रही होगी, टेक्निकल फॉल्ट आ रहा हो या कोई भी प्रॉब्लम फेस कर रहा होगा कोई एस्पिरेंट एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में, तो उसको इन दो जो नंबरात हैं JKSB की तरफ से आप उन पे रब्ता कर सकते हैं, उनसे अपनी मुश्किलात का, अपनी इशू का इजाला कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप एक मेल भी लिख सकते हैं जो यहाँ है कि helpdesk.jksb@gmail.com, आप इस पर अपना मेल भी भेज सकते हैं। आप इन मेल या हेल्प डेस्क इस्तेमाल करने का जो टाइम है वो आप 9 अप्रैल ऑनवर्ड से कर सकते हैं, कब तक, जो कंप्लीशन ऑफ टाइपिंग टेस्ट है, और वो भी सिर्फ ड्यूरिंग ऑफिस आवर्स है। द कैंडिडेचर ऑफ द कैंडिडेट्स क्लाइमिंग द एलिजिबिलिटी फॉर द by misrepresentation, concealment of any material factors, imprisonment, fraud, etc. shall be liable to cancellation and disciplinary action as deemed appropriate। यानी जो कैंडिडेचर ऑफ कैंडिडेट्स क्लाइमिंग एलिजिबिलिटी बाय मिसरिप्रेजेंटेशन, जो मिसरिप्रेजेंटेशन होगी, या कंसीलमेंट ऑफ फैक्ट्स, यानी मटेरियल फैक्ट्स होगी, इम्पर्सनेशन होगी, यानी रॉन्ग डिटेल होगी, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन होगी, उस बुनियाद पे कैंडिडेट की जो कैंडिडेचर है वो कैंसल हो सकती है and disciplinary action may be taken against him। The board reserves the right to cancel the candidature of any candidate at any stage at he is found ineligible, यानी कि बोर्ड ये हक रखता है कि वो कैंडिडेट जो भी है उसकी कैंडिडेचर किसी भी वक्त इनएलिजिबल डिक्लेयर कर सकता है अगर वो इनएलिजिबल फाउंड किया गया है, उसकी कैंडिडेचर कैंसिल की जा सकती है। द कैंडिडेट्स आर एडवाइज टू बी इन टच विद द JKSB ऑफिशियल, यानी कैंडिडेट्स के कहा गया है कि वो JKSB की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर इन टच रहेगी, ताकि जो भी लेटेस्ट अपडेटमेंट्स आएगी आप उस पर उन ऑफिशियल वेबसाइट पे वो जान सकेंगे, क्योंकि एडमिट कार्ड्स आपको बाई पोस्ट सेंड नहीं किए जाएंगे, बल्कि आपको डायरेक्टली ऑफिशियल वेबसाइट पे उनको डाउनलोड कर सकते हैं। जो स्टेप वाइज डाउनलोड करने के जो
स्टेप्स हैं। आप वहाँ आप पहले आपको एसएसबी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, उसके बाद आपको वो होम पेज जाना है, वहाँ आपको ई एडमिट कार्ड पे क्लिक करना है। उसके बाद आप उस पेज पे क्लिक करके लॉगिन पे जाना है। लॉगिन के बाद आपको अपनी क्रेडेंशियल्स, ईमेल आईडी और डेट ऑफ बर्थ जो हमने ऊपर कहा वो इस्तेमाल करना है, वो सबमिट करना है। उसके साथ बाद आपको एंटर लॉगिन करके जो क्रेडेंशियल्स दोगे, उसके बाद क्या होगा, आपको यूज़र नेम विल बी यूर ईमेल आईडी, जो आपका ईमेल आईडी वो आपका यूज़र नेम है, और जो पासवर्ड है वो आपका DOB है, जो हमने पहले ही ऊपर कहा है। इस जो आप इसको सबमिट करोगे, उसके बाद आपको सक्सेसफुल कंप्लीशन के बाद यूर बेसिक डिटेल्स विल बी शोन, यानी स्क्रीन पे आपकी बेसिक डिटेल्स होगी। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको अपनी व्यू एंड प्रिंट एडमिट कार्ड पे क्लिक करना है। इसके बाद JKSSB एडमिट कार्ड, पूरा एडमिट कार्ड आप स्क्रीन पे देखोगे, वो अपीयर हो जाएगा पूरी स्क्रीन पे। उसके बाद द कैंडिडेट्स मस्ट ब्रिंग, जब आपके वो स्क्रीन पे क्लिक होगी, फिर आपको वो उस पर प्रिंट पे क्लिक करके आप उसका प्रिंट निकाल सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा। हम उम्मीद करते हैं कि आप हमारे इस वीडियो लेक्चर को ज़्यादा से लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करोगे, ताकि हर किस्म की अपडेट आप तक पहुंचा सकें। इसके साथ साथ हमारी वीडियो लेक्चर के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल की एक लिंक है, आप उस पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, ताकि हम हर किस्म की अपडेट टेलीग्राम चैनल से भी आप तक पहुँचा सकेंगे। आप जो भी आपको क्वेरीज होगी, क्वेश्चंस होगी, आप हमारे इस यूट्यूब चैनल के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी पूछ सकते हैं। थैंक यू वेरी मच, हैव ए नाइस डे अहेड।